एक गर्म दोपहर में एक तोता पेड़ की टहनी पर बैठकर मजे से आइसक्रीम खा रहा था। अचानक उसने नीचे देखा। सारे जानवर गर्मी से बेहाल थे। तोते के दिल में दया जागी। वो उड़कर आया और एक जादुई बीज बो दिया। हर दिन वो उस पौधे पर बर्फ के टुकड़े डालता रहा। कुछ ही दिनों में वो पौधा आइसक्रीम ट्री बन गया। उस पर रंग बिरंगी आइसक्रीम झूलने लगी। तोते ने सब आइसक्रीम तोड़ी, एक टोकरी में रखी और उड़कर सब जानवरों को बांट दी। अब सब जानवर ठंडी ठंडी आइसक्रीम खाते हुए मुस्कुरा रहे थे। तोता बोला, अगर दिल ठंडा रखना है तो सबको खुश रखना। तोते के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है ना।